कॉन्स्टिट्यूशन डे अज दे दिन कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया यानी बनाने का प्रोसेस कंप्लीट होया 26 नवंबर 1949 दी फिर संविधान लागू होया 26 जनवरी 1950 गी सो अज दा दिन बड़ा इंपॉर्टेंट है हिंदुस्तान दे लोकें दी तारीख विच और साड़ी प्रैक्टिकल लाइफ विच भी अज दे दिन दी बड़ी अहमियत है असी वकील जड़े अदालतें च काम करदे आं ਉਹ ਅਦਾਲਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨੇ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕੀਤੀਆਂ ਸੰਵਿਧਾਨ ਨੇ ਸੈਗਰੀਗੇਸ਼ਨ ਆਫ ਪਾਵਰਸ ਕੀਤੇ ਦੀਆਂ ਨੇ ਐਗਜ਼ੀਕਿਊਟਿਵ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਔਰ ਅਦਲੀਆ ਵੱਖਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅਦਲੀਆ ਮੀਨਸ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਕੋਰਟ ਬਣੇ ਔਰ ਸਬਆਰਡੀਨੇਟ ਜੁਡੀਸ਼ਰੀ ਬਣੀ ਕੋਈ ਵੀ ਕਾਨੂੰਨ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਪਾਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਜਾਂ ਅਸੈਂਬਲੀਜ਼ ਪਾਸ ਕਰਦੀਆਂ ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਹੋਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਅਗਰ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੋਵੇ ਤਾਂ ਉਹ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਉਹ ਕਾਨੂੰਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਕੋਰਟਸ ਰੱਦ ਕਰ ਸਕਦੀਆਂ ਕੋਰਟਸ ਕੈਨ ਡਿਕਲੇਅਰ ਆਲ ਦੋਜ਼ ਲਾਜ਼ ਐਜ਼ ਅਨਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨਲ ਇਫ ਦੇ ਡੂ ਨਾਟ ਕਨਫਰਮ ਟੂ ਦੀ ਪ੍ਰੋਵੀਜ਼ਨਸ ਆਫ ਦੀ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਸੋ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਜ਼ ਦਾ ਸੁਪਰੀਮ ਡਾਕੂਮੈਂਟ ਇਨ ਦਿਸ ਕੰਟਰੀ ਹਿੰਦੁਸਤਾਨ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸੰਵਿਧਾਨ ਗਵਰਨ ਕਰਦਾ ਹੈ ਪੋਲੀਟੀਕਲ ਪਾਰਟੀਜ਼ ਬਦਲਦੀਆਂ ਰਹਿੰਦੀਆਂ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟਾਈਮ ਟੂ ਟਾਈਮ ਪਾਵਰ 'ਚ ਆਉਂਦੀਆਂ ਸੋ ਮੈਂ ਵੀ 6-7 ਇਲੈਕਸ਼ਨਸ ਲੜਦੇ ਨੇ ਅਸੈਂਬਲੀ ਪਾਰਲੀਮੈਂਟ ਵਾਸਤੇ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕਿਸੇ ਨੇ ਇਲੈਕਸ਼ਨ ਲੜਨੀ ਹੈ ਕਿਸੇ ਕੈਂਡੀਡੇਟ ਨੂੰ ਚੁਣਿਆ ਗਿਆ ਤੇ ਮੈਂ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਕੰਮ ਕਰਨ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਇਹ ਪ੍ਰੋਵਾਈਡ ਕਰਦਾ ਸਾਡਾ ਪ੍ਰੀਐਂਬਲ ਆਫ ਦੀ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਮੈਂ ਰਿਕੁਐਸਟ ਕਰਨ ਪ੍ਰੀਐਂਬਲ ਦੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਸ਼ੇਖ ਸ਼ਕੀਲ ਸਾਹਿਬ ਸਾਡੇ ਬੜੇ ਸੀਨੀਅਰ ਸਾਥੀ ਨੇ ਇਹ ਪ੍ਰੀਐਂਬਲ ਪੜ੍ਹੀਆ ਵੀ ਸੁਣਾਉਣਗੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਐਕਸਪਲੇਨ ਵੀ ਕਰਨਗੇ ਅਸੀਂ ਸਾਡੇ ਭਾਰਤੀ ਸੰਵਿਧਾਨ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰੀਐਂਬਲ ਹੈ ਵੀ ਦਾ ਪੀਪਲ ਆਫ ਇੰਡੀਆ ਹੈਵਿੰਗ ਸੋਲਮਨਲੀ ਰਿਜ਼ੋਲਵ ਟੂ ਕੰਸਟੀਟਿਊਟ ਇੰਡੀਆ ਇਨ ਟੂ ਏ ਸਾਵਰਨ ਸੋਸ਼ਲਿਸਟ ਸੈਕੂਲਰ ਡੈਮੋਕ੍ਰੇਟਿਕ ਰਿਪਬਲਿਕ ਐਂਡ ਟੂ ਸਿਕਿਓਰ ਟੂ ਆਲ ਇਟਸ ਸਿਟੀਜ਼ਨਸ ਜਸਟਿਸ ਸੋਸ਼ਲ ਇਕਨੋਮਿਕ and political liberty of thought expression belief faith and worship equality of status and of opportunity and to promote among them all fraternity assuring the dignity of the individual and the unity and integrity of the nation in our constituent assembly this 26th day of November 1949 do hereby adopt enact and give to ourselves this constitution so thoda explain karna chahoge sir sare kala pehle pure deshvasiyan ki sare ਯੂਟੀ ਦੀ ਆਵਾਮ ਕੀ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਵਕਲਾ ਬਰਾਦਰੀ ਕੀ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਕਾਨਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਡੇ ਦੀ ਸਾਡੀ ਦਿਲ ਦੀ ਗਹਿਰਾਈਆਂ 'ਚ ਸਾਡੇ ਤਮਾਮ ਸਾਥੀਆਂ ਤਰਫਾ ਬੜੀ ਬੜੀ ਮੁਬਾਰਕਬਾਦ ਔਰ ਦੂਸਰੀ ਗੱਲ ਇਹ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਜ਼ਿੰਦਾ ਦਿਲ ਕੌਮਾਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਜਿਹੜੇ ਦਿਨ ਹਨ ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਕੰਨੇ ਮਨਾਉਂਦੀਆਂ ਔਰ ਉਹਦੇ ਕੰਨੇ ਸਾਡੀ ਜਿਹੜੀ ਯੰਗ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨੇ ਵੀ ਐਜੂਕੇਟ ਕਰਦੀਆਂ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਫਰੇਮਰਸ ਆਫ ਕਾਂਸਟੀਟਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਸਾਡੇ ਫਰੀਡਮ ਫਾਈਟਰ ਹੈ ਉਹਦਾ ਕੀ ਕੰਟਰੀਬਿਊਸ਼ਨ ਹੈ ਅੱਜ ਦੇ ਇਸ ਦਿਨ ਉੱਪਰ ਤਾਂ ਜੀਆਂ ਜਲਮੇਰੀਆ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਐਕਸਪਲੇਨ ਕੀਤੀ ਹੈ ਸਾਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਆਖਾਂ
ये देश नहीं है, एक गुलदस्ता है। और एक गुलदस्ता जड़ा है, एक जिया बाग होंदा है, जिस बाग च अलग अलग किस्म के फुल होंदे, ये उही गुलस्तान है जिसी अस आखने सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। तो अज का जोड़ा मैसेज है वो असें इो मैसेज फैलाना है कि जो असें कॉन्स्टिट्यूशन ने दिता जस्टिस सोशल इकनॉमिक ते पॉलिटिकल ताकि सारे लोकें की जो उनका ड्यू है वो मिले, इो सारे कॉन्स्टिट्यूशन का सोल है। और सारे कोला वड्डी गल है साड़ा देश जिहड़ा तुसें सारें ही पता इत्थे कोई अस आखने कि वाहिद देश है दुनिया की इन्नी वड्डी डेमोक्रेसी है जिहड़ा कि सैकुलर देश है जिथे हर एक शख्स की पनपने का अपनी ग्रोथ का अपना पूरा राइट है। और सारे कोला मुकद्दस जिहड़ी किताब है साड़ी भारतवर्ष के लोगों की ये वो किताब है जिहड़ी असीं हत्थ च फड़ी दी है जिहदा प्रेम्बल जिसी अस आखने कि कॉन्स्टिट्यूशन की रूह है कॉन्स्टिट्यूशन की जिहड़ी जान है वो इस प्रेम्बल च है। मैं ज़्यादा नहीं समय लेंदे हुए मैं इन्नी गल आखंग कि असें सारे की इस कॉन्स्टिट्यूशन उपर के चलना है और इस देश की अस अगर अगे बधना है असें तो इो साड़ी किताब है इो साड़ा नस्बुलैन है। और मैं दोबारा जाने कोला पहले सारे साथियों की पूरे देशवासियों की एक बार परतिए मैं मुबारकबाद पेश करना। ये स्ट्रेस देने वाली ये चीज़ है कि साड़ा देश सॉवरन है खुद मुख्तियार है सोशलिस्ट जानी समाजवादी है सैकुलर है धर्म निरपेक्ष है और डेमोक्रेटिक है। टाइम टू टाइम खतरे साढ़े सॉवरनिटी की भी आए खुद मुख्तियारी की भी खतरे आए और सोशलिस्ट तो वर्ड पाया असें मगर उसी लागू नहीं आज तक असी करी पाए। असी इस वेले अंबानी अडानी टाटा बिरला उंदियां प्रॉपर्टियां अरबें दियां खरबें च खरबें दियां होर उपर जरबा लगांदे जाओ आम आदमी जड़ा उसकी जड़ी है वह तो महंगाई के थले ही दबोई जा रहा। इस वास्ते सोशलिज्म प्रैक्टिकली आवै इस देश च उहदे वास्ते असें फाइट करना है। और सैकुलरिज्म जड़ा धर्म निरपेक्षता वो प्रैक्टिकल होनी चाहिए हर फील्ड च। पॉलिटिकल पार्टियां बड़ी कोशिश कर दिया ने धर्म के नाँ के वोट मंगन दियां धर्म की राजनीति चलाते हैं इत्थे बड़े सारे लोग वो सारे संविधान के खिलाफ काम करते हैं। असी उन्हेंगी साफ आखी देना चाहना कि तुसी संविधान के खिलाफ जड़ी गल करार दो एदे कोला दुरुस्त हो जाओ और सीधे रस्ते चलो। संविधान असें आखदा कि भाईचारे कन्नै रहो सारे मिली जुलियै रहो इस देश के जड़े वासी ने ये बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ा जड़ियां ने एदे विच स्ट्रेस पाने वालियां। मैं कोतवाल साहब की आखन के एक चैप्टर इत्थे फंडामेंटल ड्यूटीज़ का है वो भी थोड़ा जहा उधर उसी पढ़िए सुनाई देन असेंगी। हाँ 51A सबसे पहले तो मैं मुबारक दूंगा इस देश की आवाम को जिसने ये कॉन्स्टिट्यूशन अडॉप्ट किया और इस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत पूरा देश देश की एग्जीक्यूटिव पार्लियामेंट जुडिशरी सब इस कॉन्स्टिट्यूशन के तहत ही चलती है। तो साथ में यहाँ पे आए हुए मेरे सारे लर्न्ड एडवोकेट्स फ्रेंड्स सीनियर्स कोलीग्स उन सबको भी मैं कॉन्स्टिट्यूशन डे की लॉ डे की मुबारक देता हूँ। ऑनरेबल जिलवरे साहब ने मेरे को ऑर्डर किया कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ पढ़ के एक बार सबको सुनाएं। तो विद ड्यू रिस्पेक्ट फंडामेंटल ड्यूटी जो है वो दे आर एनश्राइंड इन अवर कॉन्स्टिट्यूशन अंडर आर्टिकल 51A। देर आर नंबर ऑफ ड्यूटीज़ विच एवरी सिटीजन ऑफ इंडिया हैज़ टू परफॉर्म इन ऑर्डर टू एन्जॉय द फंडामेंटल राइट्स। फंडामेंटल ड्यूटीज़ इन्जॉय करने के लिए आपको फंडामेंटल राइट्स इन्जॉय करने के लिए फंडामेंटल ड्यूटीज़ अपने निभानी पड़ेंगी और उन ड्यूटीज़ को निभा के ही एक देश एक सिटीज़न एक राइट सिटीज़न अपने आप को कह सकता है। और वो फंडामेंटल ड्यूटी जो है मैं अभी सबके सामने पढ़ूंगा। आर्टिकल 51A में फंडामेंटल ड्यूटीज़ हैं जो कि इट शैल बी ड्यूटी ऑफ एवरी सिटीज़न ऑफ इंडिया। कॉन्स्टिट्यूशन ने हम सब ने अपने ऊपर ये फंडामेंटल ड्यूटीज़ लागू की हैं और हम कहते हैं कि हर सिटीज़न की ये ड्यूटी है कि वो इन ड्यूटीज़ को फॉलो करें जो हैं ए टू अबाइड बाय द कॉन्स्टिट्यूशन एंड रिस्पेक्ट इट्स आइडियाज़ एंड इंस्टीट्यूशन।
द नेशन फ्लैग एंड द नेशनल एंथम, दूसरा है टू चेरिश एंड फॉलो द नोबल आइडियल्स विच इंस्पायर्ड आवर नेशनल स्ट्रगल फॉर फ्रीडम, नंबर तीसरा है टू अपहोल्ड एंड प्रोटेक्ट द सर्जनिटी यूनिटी एंड इंटीग्रिटी ऑफ इंडिया, उसके बाद है टू डिफेंड द कंट्री एंड रेंडर नेशनल सर्विस व्हेन कॉल्ड अपॉन टू डू सो, ये हम सब के ऊपर लागू हैं ये ड्यूटीज। अगली है टू प्रमोट हारमनी एंड द स्पिरिट ऑफ कॉमन ब्रदरहुड अमंगस्ट ऑल द पीपल ऑफ इंडिया ट्रांसेंडिंग रिलीजियस लिंग्विस्टिक रीजनल और सेक्शनल डाइवर्सिटीज टू रिनाउंस प्रैक्टिस डेरोगेटरी टू द डिग्निटी ऑफ वुमेन। नेक्स्ट है टू वैल्यू एंड प्रिजर्व द रिच हेरिटेज एंड कंपोजिट कल्चर। अगली है टू प्रोटेक्ट एंड इम्प्रूव द नेचुरल इन्वायरमेंट इंक्लूडिंग फॉरेस्ट लेक्स रिवर्स एंड वाइल्ड लाइफ एंड टू हैव कंपैशन फॉर लिविंग क्रीचर्स। नेक्स्ट है टू डेवलप द साइंटिफिक टेम्पर ह्यूमनिज्म एंड द स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म। नेक्स्ट है टू सेफगार्ड पब्लिक प्रॉपर्टी एंड टू अब्जूर वायलेंस। उसके बाद है टू स्ट्राइव टुवर्ड द एक्सेलेंस इन ऑल द स्पेयर्स ऑफ इंडिविजुअल एंड कलेक्टिव एक्टिविटी सो दैट द नेशन कॉन्स्टेंटली राइज टू हायर लेवल ऑफ एंडेवर एंड अचीवमेंट। और लास्ट है इसमें हु इज अ पेरेंट और गार्डियन टू प्रोवाइड अपॉर्चुनिटी फॉर एजुकेशन टू हिज चाइल्ड और एज द केस मे बी वर्ड बिटवीन द एज ऑफ 6 and 14 years. So when I go through these fundamental duties, each of us made an observation, I hope, कि जो भी constitution में duties हैं they are to promote the brotherhood, to promote the environment, to promote the woman health, हर जो चीज़ है वो nation को आगे ले जाने के लिए, और ये सब duties हमारे ऊपर लागू हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ आज कॉन्स्टिट्यूशन डे और लॉ डे के दिन हम सारे सिटीजन इंटेलेक्चुअल एडवोकेट्स लर्न सीनियर्स हम सब इन ड्यूटीज़ को निभाएंगे और भारत जैसे देश को जो इतना सबसे प्यारा देश है पूरे देश में वर्ल्ड में उसको और ऊपर और ऊंचाई की तरफ लेके जाएंगे। इन्हीं के साथ मैं रिक्वेस्ट करता हूँ ऑनरेबल जलेरिया सर को कि वो प्रोसीडिंग को आगे कंटिन्यू करें। थैंक यू। दिन मनाया लफज और ऐड करना चाहूँ कि इस कॉन्स्टिट्यूशन की सेव भी करना असें, तो सेव कॉन्स्टिट्यूशन दे भी असेंगी बड़ी जरूरत है क्योंकि टाइम टू टाइम हमले हुए इस कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर। एक टाइम ऐसा आया जब एमरजेंसी लगी तब भी कॉन्स्टिट्यूशन तोड़ा गया, फिर उसी 42वीं अमेंडमेंट च काफ़ी ज़्यादा चेंजेस हुई, फिर 44वीं अमेंडमेंट परतिया ठीक किया गया, हूँ भी बड़िया कोशिशा चला रही कि इसी जिनेंगी जेड़े ऑटोक्रेटिक टाइप रूल करने ही लोग आंदे वो चाहते हैं कि कॉन्स्टिट्यूशन साढ़े रस्ते की रुकावट बनता है। इस वास्ते जमहूरियत सैकुलरिज्म इस देश की जान ने सोशलिज्म साड़ा लक्ष्य है वो प्राप्त करना से बराबरी आननी है एकनॉमिक फील्ड च भी पॉलिटिकल फील्ड च भी और मौके जड़े मिलने चाहिए उस फील्ड विच भी असें वो सोशलिज्म की तरफ अगे वधना। तो ये असी अज कुसे साथी ने और गलाना वे शकील साहब आखी बैठे ने इन्हें भी आख्या तेजा सिंह जी कुछ आखना चाहते हैं शकील साहब की सुनिया असें उमेश जी आपको आप शब्द रखेंगे आप कुछ प्लीज उमेश जी कुछ अपने ख्याल कैसा ऑनरेबल जलवेरिया साहब शकील साहब और जो सीनियर एडवोकेट्स और मेरे यंग लायर्स, जैसा कि आप सभी जानते हो कि आज 26 नवंबर 2021 को ये जो डे है हम आज मना रहे हैं। अगर हम थोड़ा पीछे की बात करें तो 2015 से ये जो डे था भारत सरकार ने कॉन्स्टिट्यूशन डे मनाना शुरू किया और इसको हर साल हम लगातार मनाते आ रहे हैं। जैसे जलमीरिया साहब ने कहा बिल्कुल सही कहा कि हम इस कॉन्स्टिट्यूशन को सेव भी करना पड़ेगा क्योंकि समय समय पर इस पर हमले होते गए अमेंडमेंट्स होती गई कुछ सही ही थी कुछ गलत थी तो उन सब को भी हमें मद्देनजर रखते हुए अपने आप को एक राइट सिटीजन जैसे वरुण कोतवाल जी ने कहा कि हमें एक राइट सिटीजन एक अच्छे नागरिक बनने के लिए हमें इसकी ड्यूटीज़ को फॉलो करना पड़ेगा तभी हम एक कॉन्स्टिट्यूशन जो डे है इसको हम एक सही मानों में इसको अल्फाज दे सकेंगे। अगर हम उससे पीछे चले जाएं तो अगर हम भीमराव अम्बेडकर जी की बात करें जिन्होंने इसको बनाया और इसको लगभग बनाने में कोई 2 साल 11 महीने और 18 दिन का
जो समय लगा और उन्हें बनाकर एक दिया गया, तो उनको भी अगर हम आज हम याद करें तो सच्चे मानों में अगर देखा जाए तो ये भी उनको एक श्रद्धांजलि होगी। जय जो मुजाबाद। अजहर जी कुछ कहना चाहोगे? बहुत है, आपने कहा सीधे स्लाइड। अमित गुप्ता जी कुछ कहना चाहोगे? अमित जी बोलेंगे। रिस्पेक्टेड जुलमेरिया साहब, सारे सीनियर एडवोकेट शकील सर, उमेश सर, सिंह साहब और मेरे सारे साथी, मैं समझना कि अज का जो त्यौहार है बहुत बड़ा त्यौहार है, सारे साढ़े त्यौहारों को बड़ा है, क्योंकि अज के ही दिन जोड़े सू हक हकूक मिले और सू बड़े शांतिपूर्वक से जिन्हें इतने मनाया और इसी धूमधाम कर मनाना चाहिए। और जी सा कोतवाल साहब ने गल की ड्यूटीज़ राइट्स तरीके मिल सकते हैं सूँ अगर ड्यूटी अच्छी तरह परफॉर्म करके, और सारे हर एक नागरिक का फर्ज है और सूँ इसे अगर लोगों भी समझाना चाहिए कि अपनी अच्छे तरीके ड्यूटी निभान और कि सा देश समृद्ध होग और भारत जैसा विशाल देश जरा तीन अगर बढ़ी सकता है अगर अस लोग इसी कट्ठे मिलिए और इसी जो गुलदस्ता जो सारे बड़े गल आदि फूड पैदा करने की कोशिश की जाती है, अस मजहब और अपने रिजनलिज्म रिजनलिज्म और हर एक चीज़ को ऊपर उठिए इसी देश के अगर बढ़ाना और अपने कॉन्स्टिट्यूशन अगर रखना। जय हिंद जय भारत। साढ़े च तेजा सिंह जी ने, मैं उन्हें गुजारिश करूं कि दो लफ्ज आखन भी ते कन्ने थैंक्स भी वोट ऑफ थैंक्स दे अपना आखरी पास। उससे पहले मेरे काफी सीनियर कोलीग्स ने आज के इस बहुत ही अजीम दिन पर काफी रोशनी तफसीलन रोशनी डाली है। ये हमारे लिए एक मुकद्दस किताब है और इस मुकद्दस किताब की वैल्यू तब ही है अगर इसको इन लेटर एंड स्पिरिट इम्प्लीमेंट किया जाए। हम तमाम लोगों को चाहिए कि इसका तहफ्फुज़ करें, हम सिर्फ गवर्नमेंटों तक ये ना छोड़ें बल्कि ये लोगों के तहफ्फुज़ के लिए कॉन्स्टिट्यूशन है, इस कॉन्स्टिट्यूशन की रक्षा करना हमारा धर्म बनता है, हमारा फर्ज बनता है और हमें फख्र होना चाहिए कि दुनिया के तमाम कॉन्स्टिट्यूशंस को अगर आप कंपेयर करेंगे हमारा कॉन्स्टिट्यूशन बहुत महान है और इसमें ज़िंदगी के हर पहलू पे जो नेम्स दिए गए हैं, जो वैल्यूज़ दिखाई गई हैं, अगर उन पर अमल किया जाए तो मैं वसूख से कहता हूँ हिंदुस्तान दिन दुगनी और रात चुगनी तरक्की करेगा। हमको सियासी मुनाफरत से ऊपर उठकर, मजहब और मिल्लत से ऊपर उठकर एक हिंदुस्तानी होने के नाते इस कॉन्स्टिट्यूशन का तहफ्फुज़ करना। जय हिंद। असी एक रेजोल्यूशन पास करने आज के असी ये आज वकील इत्थे इकट्ठे होया, ये शकील साहब ऑल इंडिया लायर्स यूनियन के जनरल सेक्रेटरी भी है। सो असी अज इत्थे ये पास कर दिया कि ये जड़ी संविधान है, एक मैं किताब इसे वास्ते लिया दा, असी सारे इस संविधान की सुरक्षा वास्ते लड़ांगे और अगर कोई भी अटैक ये उपर सजे खब्बे का होंदा ओनू बर्दाश्त नहीं करांगे, ओनू बर्दाश्त नहीं करांगे। थैंक यू सर। थैंक यू सर।